उनसे गुजारिश है कि वो अपने काम को अंजाम दें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, खतीब शाह नसीर कमेटी, खतीब शाह नसीर कमेटी, नारे तकबीर, दिलदार की आमद, दिलदार की आमद, हक्की की आमद, हक्की की आमद, मदनी की आमद, तस्वीर कर, तस्वीर कर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, खतीब शाह मस्जिद कमेटी, खतीब शाह मस्जिद कमेटी, खतीब शाह मस्जिद कमेटी। आज यही वजह है, आज हम निगाह डालते हैं, भाई भाई लड़ रहा है, बाप बेटा लड़ रहा है, मियाँ बीवी लड़ रही है, खानदान के लोग लड़ रहे हैं, रिश्तेदार लड़ रहे हैं, पड़ोसी लड़ रहे हैं। आखिर इसकी वजह क्या है? कहीं न कहीं हमतल्फी हो रही है और इसी हमतल्फी की बुनियाद पर मियाँ बीवी में इख्तिलाफ, भाई भाई में इख्तिलाफ, शौहर बीवी में इख्तिलाफ, बाप बेटे में इख्तिलाफ, खानदान में इख्तिलाफ, पड़ोसी में इख्तिलाफ, एक दूसरे में इख्तिलाफ की वजह सिर्फ ये है कि हम जो हक है वो अदा नहीं कर पा रहे। इस पर नबी ने जोर दिया, नबी ने सारे लोगों के हुकूक बता दिए कि मियाँ बीवी का हक क्या है, भाई भाई का क्या हक है, बाप बेटे का हक क्या है, पड़ोसी पड़ोसी का हक क्या है। ये हक नबी ने मुअय्यन कर दिए और जब तक ये हुकूक अदा होते रहे उस वक्त अमन और शांति का आलम बना हुआ था। लेकिन आज हुकूक की पामाली हो रही है, माँ चली आ रही है, मौलाना आता है, बेटा मारता है, बेटा गाली देता है, खाने को नहीं देता, शर्म नहीं मालूम होती। ऐसे बेटों को चुल्लू पर पानी में डूब करके न जाना चाहिए। जिस माँ बाप ने तुम्हारे 4 भाई बहनों को की परवरिश की है, उनका बोझ उठाया है, फरमान किया है, जवान किया है, आज वही माँ बाप बूढ़े हो गए हैं, उनको खाना नहीं देते, उनको घर से निकाल देते हो, उनको गाली देते हो, उनको परेशान करते हो। इसकी वजह क्या है कि तुमने नबी की तालीम को भूला, नबी की तालीम को भुला दिया। वरना ये नौबत न आती कि मियाँ बीवी लड़ जाते, बाप बेटे लड़ जाते और माँ के साथ ये सुलूक किया जाता। तो याद रखो, जिस दिन तुम नबी की सुन्नतों पर अमल कर लोगे तो याद रखो, जहाँ तुम अमल करोगे वहाँ अमन पैदा हो जाएगा। पूरी दुनिया में अमल करोगे तो पूरी दुनिया में अमन और शांति का पैगाम जाएगा।